नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल मेक लाइफ परफेक्ट में। दोस्तों, खांसना एक इरिटेटिंग और बहुत ही दर्दनाक बीमारी है। यह एक ऐसी समस्या है जो कभी भी किसी भी समय हो सकती है। जब भी मौसम में ज़रा सा बदलाव होता है तो सबसे पहले उसका असर हमारे शरीर पर पड़ता है और सर्दी खांसी जैसी बीमारी हमें जकड़ने लगती है। सर्दी होने से हमारा नाक गला सब बंद हो जाता है और हमें सांस लेने में भी तकलीफ होती है। कई बार सर्दी तो ठीक हो जाती है, लेकिन खांसी लंबे समय तक हमें तंग करती है और यह खांसी बिना कफ के सूखी होती है। आज हम इस वीडियो में दोस्तों आपको सूखी खांसी दूर करने के घरेलू उपाय बताएंगे जो काफ़ी सरल हैं। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि इस चैनल पर आने वाली वीडियो आपको दिखें सबसे पहले। दोस्तों, शहद से सूखी खांसी को दूर किया जा सकता है। आप ये शहद किसी भी कंपनी का ले सकते हैं और ये आसानी से आपकी मार्केट में भी मिल जाएगा। सूखी खांसी को दूर करने के लिए आपको दिन में 1 चम्मच शहद 3 बार लेना है। याद रहे दोस्तों, ये शहद आपको दिन में 3 बार ही लेना होगा। शुद्ध शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो खांसी से राहत दिलाते हैं। यह उपाय दोस्तों आपको लगभग 10 दिन तक करना है। इससे आपकी सूखी खांसी दूर हो जाएगी। 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारा करने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। जब आप नमक मिले पानी से गरारा करते हैं तो गले का दर्द और खांसी ठीक होने लगती है। ये उपाय लगभग आपको 8 से 10 दिन तक करना है। दोस्तों, आप शहद और नींबू से भी सूखी खांसी को दूर कर सकते हैं। सबसे पहले आप 2 चम्मच नींबू का रस निकालिए। नींबू का रस निकालने के बाद आप 1 चम्मच इसमें शहद मिक्स करें। इस मिश्रण को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। आपको दिन में यह मिश्रण कम से कम 4 बार लेना है। इससे गले की खराश दूर होगी और आपको सूखी खांसी से राहत मिलेगी। ये उपाय लगभग आपको 10 से 15 दिन तक करना है। इससे आपकी सूखी खांसी बहुत ही जल्द दूर हो जाएगी। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हाँ, हम फिर जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।